यहाँ पे जो ये लोग मौजूद है, ये इस बंदर के साथ बहुत ही ज्यादा नाइंसाफी कर रहे हैं। इसे बांध के रख दिया और ये बंदर बेचारा बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाता है। पर जैसे ये इंसान इस बंदर को यहाँ से छुड़ाता है, फिर एंड में बंदर इस इंसान के साथ जो करता है वो देख के आप जरूर बोलोगे कि इस बंदर ने बहुत ही ज्यादा अच्छा काम किया। पर उससे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं बजरंगबली से ये दुआ करूंगा कि जो भी मेरे इस वीडियो को देख रहा हो, लाइक करेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करेगा, तो उसके परिवार पे कभी कोई संकट नहीं आना चाहिए। तो अपने परिवार के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो दोस्तों। इस बंदर को इन्होंने बांध दिया था और ये बंदर बहुत ही ज्यादा गुस्सैल हो गया था और परेशान हो रहा था। तो जैसे इस इंसान ने इस बंदर को खोला, ये बंदर गुस्से से इसी इंसान के ऊपर झपट गया और इसे काट खाया। तो आप बताओ इस बंदर ने सही किया कि नहीं? कमेंट जरूर करना। वीडियो पसंद आया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और लाइक भी कर सकते हो।